आज मेरे भाई पहुँचे हैं डेरा गाजी खां की बड़े जो जानवरों की मंडी लगती है ना, बड़े मुंदरों की मंडी जो लगती है ना, आज उसी मंडी पे मेरे भाई पहुँचे हैं। आज मैं आपको जानवर दिखाऊंगा ना, बड़े और मुंदरों का आपको शौक़ करवाऊंगा। वीडियो आपने मुकम्मल देख रही होंगी, एक के बाद इंशाल्लाह आपको तफसील इंशाल्लाह आपको बताएंगे। वीडियो आपने अंत तक देख रही होंगी। इनके वज़न भी आपको बताएंगे और इनके रेट भी बताएंगे। मुँह से क्या है, मालिक से खुद ही रेट पूछ के इंशाल्लाह आपको बताएंगे। मैंने बहुत देखा है मेरे भाई, जो लोग है ना वो ऐसा करते हैं, पूरी मंडी के एक ही मालिक बन जाते हैं, उनको वो रेट खुद ही अपने मुंह से बताते रहते हैं। ऐसा नहीं करेंगे, मालिक से खुद ही रेट पूछेंगे तभी आपको रेट का पता चलना है। मंडी महंगी जा रही है सस्ती जा रही है, तभी आपको रेट का कंफर्म होना है। इसको आपको चला के भी दिखाते हैं, चला के दिखाएं यार। और ये देखिए माशाल्लाह चला के भी आपको दिखा रहे हैं और इसका रेट वगैरह भी पूछते हैं। एक एक करके मेरे भी आपको दिखाऊंगा, इनका रेट वगैरह भी पूछेंगे इंशाल्लाह, आपको मज़ा आएगा। भजन ये मुंह से क्या जानवर, मुंह से 4 दांत है। अभी तक ये मुंह से 4 दांत है। इनका लाइव वेट वजन क्या होगा? 100 केजी से ऊपर वजन इनका होगा। अच्छा, ये मंडी कहाँ की लगी हुई है? ये मंडी कहाँ की है? कब लगती है ये? आज बुध का दिन है और 20 तारीख है ना, 20 तारीख बुध का दिन है। क्या डिमांड करें इन जानवरों की? फाइनल कितने का होगा? 1,30,000 का। मज़ीद भी मेरे भी मैं आपको जानवर एक से बढ़कर एक आपको दिखा दूँ। नंबर 1 पे दिखा दिया और भी मैं आपको ये दूसरा जानवर आपको और भी दिखाता हूँ इंशाल्लाह, आपको मज़ा आएगा। ये इसके और हाइट और लेंथ मेरे भी आपने चेक करनी होगी। और बाकी मेरे भी आपको नंबर 2 पे आपको ये भी जानवर माशाल्लाह आपको ये दिखा रहा हूँ। मेरे भी बात छोटे और बड़े की नहीं होती, बात नस्ल इनकी होती है। इनके रेट होते हैं नस्ल के मुताबिक। ये भी आपको कक्का बिला माशाल्लाह ये जानवर आपको ये दिखा रहा हूँ। आप इसकी भी खूबसूरती, आप इनका वजन और लेंथ मेरे भी आप चेक करें। और नाड़ी फार्म के यहाँ पे आपको जानवर मिलता है। यहाँ पे ना गाँव के लोग लेके आते हैं जानवर। गाँव के लोगों से मेरे भी आपको वारे का जानवर मिल जाता है। आप जहाँ पे धोखा खाते हैं और क्या करते हैं, कैसे धोखा खाते हैं, आप नाड़ी मंडी पे चले जाते हैं। नाड़ी मंडी में क्या होता है मेरे भी, जब सब वहाँ पे व्यापारी होता है, व्यापारी से आपको जानवर मुनासिब नहीं मिल सकता मेरे भी, जितना आपको गाँव के लोगों से आपको जानवर मिलेगा। आप ये नंबर ये मुँह इधर से भी मैं आपको चेहरा दिखा रहा हूँ और चेहरा और दूसरी से भी आपको दिखाता हूँ। ये देख लें मेरे भाई, और ये देखें ये चीज़ होती है मेरे भाई प्योर की पहचान। और इसकी लेंथ देख लें मेरे भाई, हाइट और लेंथ आपके सामने है मेरे भाई। मालिक से इसका भी रेट पूछेंगे और इनकी क्या डिमांड करते हैं मेरे भाई, और पूरी तफसील इंशाल्लाह पूछ के आगे बता रहे हैं। भजन क्या डिमांड करें इनकी? ये फाइनल कितने का होगा? 1,30 का। ये आपके सामने है मेरे भी, और मालिक से खुद रेट पूछ के आप बता रहा हूँ। ये आपके जानवर है ना, ये आप कहाँ लेके जाएंगे? गुजरावाला किस जगह पे? अच्छा ठीक होगा, आपके सामने मुंह से क्या है? 4 दांत है और दांत चेक कराएं। और ये देखिए मुंह से 4 दांत है। इसका वज़न क्या होगा? 90 किलो इसका तकरीबन वज़न है। चला के दिखाएं। और ये देखना मेरे भी चला के भी आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको सही तरह से तसल्ली हो जाए। नंबर है और भी मैं आपको जानवर दिखाता हूँ। और ये भी माशाल्लाह आपको और मज़ीद आपको ये लाखा जानवर माशाल्लाह मेरे भी आपके सामने ये भी दिखा रहा हूँ। आप इसकी भी मेरे भी आपने पहचान करनी होगी। इसका भी आपने नकोड़ा देखना होगा। ये है माशाल्लाह तोता फेस, माशाल्लाह ये जानवर आ रहे हैं। इसका नकोड़ा देखे, ये होते मेरे भी नस्ल की पहचान खूबसूरती। और दूसरी चीज़ भी मैं आपको ये दिखाता हूँ मेरे भी, ये वो जानवर हैं मेरे भी जो हज़ारों के लेके आप इनको लाखों का सेल कर सकते हैं। ये वो एक नस्ल है माशाल्लाह, नस्ल बहुत हैवी क्वालिटी की अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है यहाँ पे डेरा गाजी खां की मंडी में। और अगर मेरे गोट फार्म का, मुंद्रा गोट फार्म का विजिट करना चाहते हैं, मेरे गोट फार्म का भी आप आसानी से विजिट करते हैं। इसका भी भाई से रेट वगैरह लेते हैं और इनकी क्या और डिमांड करता है और इनका वज़न क्या बताता है। इंशाल्लाह पूरी मालूमात इंशाल्लाह पूछ के आगे आपको कंफर्म करने लगे हैं मेरे भी। बहन कहीं क्या उम्र होगी? नया 2 दांत दिखाएँ। और अभी नया 2 दांत है मेरे भी आपके सामने हैं। और ये चीज़ देखें माशाल्लाह, इसका वज़न क्या होगा? 80 किलो इनका लाइव वेट। और इनका वज़न है। क्या इनकी डिमांड करने लगे? 1,10,000 इनकी डिमांड करें। 1 लाख इसके 10,000 मेरे भी आपके सामने डिमांड करें ये। लेकिन वैसे मंडी जो है ना ये महंगी जा रही है, सस्ती जा रही है आजकल? तकरीबन पहले से कितना सस्ती है? 4-5 हज़ार सस्ती है ना मेरे भाई। इसमें मज़ीद भी है भाई लोग आप वीडियो में ऐसा बता रहे हैं। इसमें काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह मंडी जो है ना वो लो है। अगर ख़रीदारी करनी है, बड़े जानवर छोटा जानवर आप हर तरह के लेके जाएँ, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा मेरे भी। बाकी मैं आपको लाट के हिसाब से आपको दिखाता हूँ। एक कद मेरे भी वो रेट जो और होता है लाट के हिसाब से मैं आपको बताता हूँ। और बाकी मेरे भी आपको ये भी माशाल्लाह और जानवर आपको ये दिखा रहा हूँ। और ये देख ले मेरे भी आपको प्योर और अच्छी क्वालिटी का जो जानवर होता है कक्का बिला ना,
वो दिखा रहा हूँ। सिर्फ इसके थोड़े होठ जो है ना वो ब्लैक है। इसका नकोड़ा देख ले मेरे भाई, ये चीज़ होती है मेरे भाई नस्ल की पहचान मेरे भाई। अगर आप काटू दोगला लेंगे ना मेरे भाई, उसमें आपको कोई भी मफाद नहीं मिलेगा। अगर चीज़ रखनी है ना हज़ारों के लेके आप लाखों की इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इनको सेल कर देते हैं। इन चीज़ों के पे आपने तवज्जो देनी होगी मेरे भाई। अगर छोटे बच्चे लेने हो बड़े लेने हो ना, आप यही साइज़ रखें, ये चीज़ रखें, इंशाल्लाह इसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। ये चीज़ देखें ये मेरे भाई, और पूरी मालूमात आपको इस वीडियो में आपको तफसील आपको मिलेगी। ये कहाँ पर लेके जाएँगे और जानवर ये कहाँ मंडी कहाँ की है और रेट यहाँ के कहाँ के हैं, पूरी मालूमात हमको बताएंगे। रेट वगैरह इनके बताएंगे, उम्र बताएंगे, मुंह से क्या है, वज़न क्या है। एक एक मालिक से खुद रेट पूछ के आगे बताऊंगा। अगर मैं अपने थ्रू बताऊंगा आपको पता नहीं चलेगा यार मेरे भाई मंडी महंगी जा रही है सस्ती जा रही है। मालिक से को रेट पूछूंगा आपको ना तब कंफर्म होगा यार हाँ ठीक है हमारे समय में ये मंडी आती है या नहीं आती। बाकी इसका अकेले अकेले का रेट ये भाई लोग ही बताएंगे। इनका डिमांड वगैरह लेते हैं कि क्या डिमांड करते हैं, ये कहाँ पे ले जाएंगे। अच्छा भाई ये मंडी कहाँ की है? ये गुजरावाले में लेके जाएंगे आज तो डेरा गाजी। डेरा गाजी कहाँ की? गुजरावाले किस जगह पे लेके जाते हैं आप? शेखुपुरा मोड़। अब आपने पहले सबसे पहले फ़ोन नंबर बता दें आप। 0335 78 90 70 377। ये आपका कॉल नंबर है। आपके पास वहाँ पे हर टाइम जमा मौजूद है या कभी कभी होते हैं? हर टाइम मौजूद होते हैं आपके सामने मेरे भी। अच्छा ये भी वहाँ पे लेके जाएंगे? अच्छा इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? जोड़े की? हाँ जी जोड़े की, दोनों के साथ ही बता दो। 3,50,000। 3,50,000 फाइनल बताओ, जिसमें कमी पेशी एक पैसे की नहीं होनी चाहिए। इंशाल्लाह मुनासिब हो जाएगा। जो भाई यूसुफ की वीडियो देख कर आएगा इंशाल्लाह मुनासिब। कोई मेरा दोस्त मेरा भाई आपसे रब्ता कर दे देंगे मुनासिब आपके सामने मेरे भी। अच्छा मुँह से क्या है? ये दो दाने। इनका लाइव वेट और इनका वजन क्या होगा? वजन तकरीबन होगा 100 किलो होगा, 100 किलो। ये देखें जो मैं देख रहे हैं ना, और ये इसका 100 किलो होगा और इसका तकरीबन 90 किलो होगा मेरे भाई। आपके सामने नस्ल की मेरे भी पहचान कर लें, छोटे बड़े की बात नहीं। भैया ना आपके और भी हैं जानवर? और भी हैं। अच्छा इसी भाई के और भी माशाल्लाह आपको जानवर दिखाता हूँ मेरे भाई। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी होगी इंशाल्लाह। मज़ा है क्या मेरे भाई। जो सबसे हैवी क्वालिटी के जानवर आते हैं ना, यहाँ पे डेरा गाजी कहाँ की मंडी होते हैं, जहाँ भूलते हैं आप कहते हैं यार हमें और नाड़ी का मुंदरा चाहिए। नाड़ी के मुंदरे यहाँ पे होते हैं, डेरा गाजी खां में मिलते हैं। आप बड़ी गलती करते हैं, वहाँ पे चले जाते हैं, महंगे जानवर लेके चले जाते हैं। बाकी मेरे भाई और भाई रियाज़ का ये भी माशाल्लाह जानवर आपको ये दिखा रहा हूँ, आप इसकी भी मेरे भाई खूबसूरती देखें माशाल्लाह। भाई रियाज़ की मैंने जब भी वीडियो लगाई है ना, इसके पास माशाल्लाह बहुत और हैवी क्वालिटी के अलहमदुलिल्लाह जानवर होते हैं कि इस शख्स के पास होते हैं, क्योंकि ये जानवर जो है ना बहुत हैवी क्वालिटी रखते हैं। इनके पास या शायद डिमांड होगी या इसको बड़ी दिलचस्पी है इस जानवरों की मेरे भाई। और ये लेके जो गुजरांवाला लेके जाता है। अगर आप पंजाब से मेरी वीडियो देख रहे हैं ना, आप इस भाई के पास चले जाएं अगर बड़ा जानवर लेना है तो। और मेरे गोट फार्म का विजिट करना है, मेरे भी नंबर ऊपर मौजूद हैं, आप मेरे साथ भी रब्ता करके आप आ सकते हैं। इनके साथ अगर रब्ता करेंगे मेरे भाई आपको इंशाल्लाह मेरी वीडियो देख के इंशाल्लाह ये भाई मुनासिब देगा इंशाल्लाह आप इसके। और छाती देखिए मेरे भाई, डब्बल अली में माशाल्लाह ये छाती आ रही है, क्योंकि इन्होंने जानवरों ने पूरा अल्हम्दुलिल्लाह दूध पिया हुआ है। और तारीफ़ करने की ज़्यादा बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा भैया लेकिन आप खुद ही मालिक है इन जानवरों के? कुछ दोस्त होते हैं ना वो पूरी मंडी का एक ही मालिक बन जाता है, उसका रेट का कम। इंशाल्लाह तो हमारा भाई है ये जानवर अपने। अच्छा आपके अपने हैं आपके सामने। अच्छा भैया ये इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसके 2,25,000। 2,25,000 माशाल्लाह। ये जानवर देखे माशाल्लाह, कार्गो भी हो जाएगा। अगर आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद ही आ जाए। अगर आप गुजरांवाला से लेते हैं और इस भाई से बुक करवा लें आप, क्योंकि आपको पता अच्छी चीज़ लेने के लिए हर आदमी बचा हुआ है, ताकि आपको ये वहाँ पे आसानी से जानवर मिल जाए। आप इसको टोकन बिना लगवा देना। अच्छा उम्र मुँह से क्या ही है? और मुंह से 2 दांते। वजन क्या होगा इनका? तकरीबन 120 kg और इनका लाइव वेट और इनका वजन आ रहा है मेरे भाई। बाकी ये भी आपके हैं ना जानवर भैया? बाकी ये जो जानवर आ रहे हैं ना ये भी भाई के इसी के हैं, क्योंकि मैं बड़े जानवर दिखा रहा था नपुआ के ना। बाकी ये भी साइज़ अल्हम्दुलिल्लाह ये भी जानवर देखें। बाकी हर जानवर अल्हम्दुलिल्लाह एक से बढ़कर एक जानवर खड़ा है। ये भी कक्का बिला माशाल्लाह जानवर आ रहा है, आप ये भी देखें। इसकी क्या डिमांड करें भैया? हाँ जी ये भी दिखा दें। ये भी माशाल्लाह मेरे भी मैं आपको मज़ीद भी आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह। इंशाल्लाह आपको आसानी से मैं आपको एक एक जानवर आपको दिखा रहा हूँ। ये भी चीज़ मेरे भी आप देखें, ये भी कक्का बिला माशाल्लाह ये भी जानवर आ रहा है। मुंह से क्या है? अभी मुंह से 2 दांत है। कितना बड़े हैवी क्वालिटी के माशाल्लाह जानवर हैं। ये देखें अभी तक मुँह से 2 दांत हैं, जबकि 4 दांत है। ऐसे जानवर नहीं तो
होते हैं ना, मतलब 8 दांत होते हैं मेरे पे, बूढ़े जानवर होते हैं, क्योंकि इन्होंने देसी खुराक पे पले हुए हैं, फार्मिंग खुराक पे नहीं पले हुए हैं, ऐसे ही है ना। हाँ, देसी अच्छा, इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसका हाँ जी, इसका 2,20,000। 2,20,000। इसका वजन क्या होगा? वजन तकरीबन 110-15 किलो। 110 और 15 किलो इसका लाइव वेट और इनका वजन होगा मेरे भाई, आपके सामने मालिक से खुद ही भी और आज पूछ के बता रहे हैं माशाल्लाह। इससे मज़ीद भी भाई से नंबर लेते हैं इनका मज़ीद, और अपना नंबर इतना कंफर्म कर दोबारा भी कर दे भैया, दोबारा नंबर कंफर्म करें आप। 0335 70 90 377। ठीक है मेरे भाई, नाम बता दो अपना। रियाद हुसैन और इसका नाम है मेरे भाई। बाकी इंशाल्लाह बाकी भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आए हुए हैं जानवर मेरे भी। आप उन्हें किसी भी तरह का जानवर लेना है, छोटा जानवर लेना है, बड़ा जानवर लेना है, हर साइज़ का अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर यहाँ पे डेरा गाजी खां की मंडी से आपको मिलेगा।